दोस्तों ये मैंने सेंटर स्पीकर के लिए बनाया है 5.1 की सराउंड सिस्टम के लिए। तो अभी ये हॉल पाड़ के रेडी किया है। इसमें एक मिड रेंज लगेगा, एक ट्विटर लगेगा और एक मिड रेंज लगेगा और साइड में एक वूफर लगेगा यहाँ पर। और ये पीछे ये दो उसके हॉल मैंने लगाए हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं दो हॉल है। और इस तरह से ये पूरा बनाया हुआ है। जिसमें ये सारे स्पीकर लगने वाले हैं। ये मिड रेंज है जो उसमें मैं लगाने वाला हूँ। इस तरह का ये पूरा पीछे से क्लोज किया हुआ मिड रेंज है और जिसके अंदर 22 UF 100 वॉट का रजिस्टर लगाया हुआ है। इस तरह का ये मिड रेंज है दोस्तों। ये ऊपर लगेगा और ये दूसरा मिड रेंज है और ये डॉम ट्विटर है जिसमें भी कैपेसिटर लगाया हुआ है 2.2 MFD 50 वॉट का। और ये वूफर है जो जर्मनी मेड है। ये वूफर लगेगा, ये वूफर यहाँ वूफर लगेगा, यहाँ एक मिड रेंज लगेगा, नीचे एक मिड रेंज लगेगा, बीच में ट्विटर लगेगा। इस तरह से ये दोस्तों पूरा प्लान बनाया हुआ है। तो अभी उसमें स्पीकर लगा के बाकी का मैं वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों ये सेंटर स्पीकर बन के तैयार हो गया है जो आप देख रहे हैं यहाँ पर। पूरा इस तरह से ये बना है। ये उसका मिड रेंज है, दूसरा ये मिड रेंज है, उसको पीछे से कवर किया हुआ है। और ये ट्विटर है उसका। और ये इसके ऊपर आप देखते हैं ये वूफर है। इस तरह से सेट किया है। ये दोनों है 8 ओम्स के ट्विटर है। ये 8 ओम्स के मिड, ये 8 ओम्स का मिड रेंज है, ये 8 ओम्स का मिड रेंज है, 4 ओम्स का ट्विटर है और ये 4 ओम्स का वूफर है। टोटली उसका इम्पीडेंस 4 ओम्स है। और मैं पीछे से भी आपको दिखा देता हूँ। पीछे से ये पूरा इस तरह से ये पूरा बनाया हुआ है जो आप देख रहे हैं। दोस्तों बॉक्स का जो कोई मेजरमेंट तो मैंने ऐसे ही बना दिया है। अंदर पूरा पैड लगाया हुआ है अंदर। और दोस्तों मैं उसका साउंड भी आपको सुना के दिखा देता हूँ कि उसका साउंड कैसा है, जिसकी सबको इंतज़ारी होती है। और देखने में दोस्तों बहुत अच्छा ये दिख रहा है। उसको दो तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये पोजीशन में भी आप यूज़ कर सकते हैं और उसको खड़ा रख के भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं दोनों तरह से आपको उसका साउंड टेस्ट सुनाऊंगा दोस्तों। तभी मैं उसका साउंड चालू कर रहा हूँ। और इसकी साइज 4 इंच है, ये भी 4 इंच वाला है। ऊपर है वो भी 4 इंच वाला ट्विटर वूफर है। और ये दो मिड रेंज 4-4 इंच के हैं जो यहाँ पर नहीं मिलते, इम्पोर्टेड है। तो दोस्तों मैं अभी उसका साउंड चालू करके आपको सुनाऊंगा।
दोस्तों यही साउंड टेस्ट था दोस्तों। और दोस्तों उसमें दो मिड रेंज के बीच में एक बाइपोलर 22 ओम 22 UH 22 UF 100 वाट का कैपेसिटर लगाया हुआ है। 22 UFD 22 MFD 100 वाट का कैपेसिटर लगाया है दो मिड रेंज के बीच में। और जो ट्विटर है उसमें 2.2 MFD 50 वाट का कैपेसिटर बाइपोलर कैपेसिटर लगाया हुआ है दोस्तों। और वूफर में कुछ भी नहीं लगाया हुआ, कोई नेटवर्क ऐसा कुछ उसमें लगाया हुआ नहीं है। बाद में अगर ज़रूर होगी तो मैं लगाऊंगा। तो दोस्तों यही वीडियो था। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। और दोस्तों उसको मैं बड़े स्पीकर पर भी दोनों का साउंड कंपैरिजन करके भी आपको सुना देता हूँ कि बड़े स्पीकर पर कैसा ये बजता है। तो दोस्तों बड़ा है, इसमें भी मिड मीटर और ऊपर है, ये उसका साउंड है।